हेलो स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? आई एम भुवन कुनियाल फ्रॉम राजीव गांधी नवोदय विद्यालय. आई एम पीजीटी इंग्लिश हियर इन दिस इंस्टीट्यूशन एंड आई एम गोइंग टू टीच टुडे टू क्लास 10th एंड द टॉपिक इज कॉम्प्रिहेंशन. सो डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी विल अंडरस्टैंड द कॉम्प्रिहेंशन. कॉम्प्रिहेंशन हैज अ बिग रोल इन योर क्वेश्चन पेपर, इन योर बोर्ड एग्जाम्स एज वेल एज इन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स. सो वी विल अंडरस्टैंड what is comprehension and how we can comprehend a topic effectively. So we will go to the board to understand this. So dear students, we start with the comprehension. Comprehension, what is comprehension? First to understand this is what is comprehension. Comprehension is basically decoding a coded thing, decoding a coded idea. Writer purposely has written something in a language. We read that language and we try to understand what the writer wants to say. So there are so many layers of meanings, but at your level, we will keep ourselves on the literal meaning of a text only. So how to devise, how to get effective meaning of a passage, this is the topic for today. हमारे बोर्ड एग्जाम में हमें पैसेज आते हैं, सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पैसेज आते हैं, जितने भी जहां भी इंग्लिश होगा तो अनसीन पैसेज आएगा, और अनसीन पैसेज को हम क्या करते हैं, समझकर उनके क्वेश्चंस के आंसर देते हैं. अब हम जाते हैं कि ये क्या तरीका है कि हम इसे समझ सकें. द इंपॉर्टेंट थिंग इज टू अंडरस्टैंड द इंटेंशन ऑफ द राइटर. द इंटेंशन ऑफ द राइटर कैन नॉट बी अंडरस्टूड विदाउट द नॉलेज ऑफ ग्रामर. सो द फर्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग फॉर आर कॉम्प्रिहेंशन इज बेसिक नॉलेज ऑफ ग्रामर. वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द बेसिक नॉलेज, मीन्स वी शुड बी or we ought to be able to understand in which tense the action is taking place. What is the time of action? I mean to say that the conjunction, the prepositions, all the basic grammars, if we understand this, it will help us to understand our topic, our passage effectively. So first one is the grammar. In the grammar, what we need to know? We need to understand what is time of action, second one, what is the relation with doer. Here this doer means subject. The action is related to a subject, the action is related to a person who is performing that action. So who is the doer and what is the time of action? This is very important to understand. So dear students, we need to understand these two things in the grammar. We need not to go with the grammatical rules and tenses and synthesis and this and that. We just will have to keep this in our mind that what is the intention, what is the action, and how this action is being executed by the doer. So every sentence has a verb, so that verb means action, and if there is an action, if there is an action, then obviously somebody would be behind that action. Bina aadmi ke kaam nahi ho sakta, bina agent ke koi action nahi ho sakta. So similarly, bina verb or subject के सेंटेंस भी नहीं हो सकता. सो दीज आर द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ अ सेंटेंस. इफ यू गो अहेड बिकॉज यू आर स्टडिंग द हायर कोर्स, एडवांस कोर्स ऑफ एनसीईआरटी, सो यू मस्ट अंडरस्टैंड द सिंटैक्टिकल ऑर्डर ऑफ अ सेंटेंस. सो इफ यू इन्फर दिस, यू विल टेक दिस टर्म एज होमवर्क, दैट सिंटैक्टिकल ऑर्डर ऑफ सेंटेंस, सो यू कैन अंडरस्टैंड बेटर, यू कैन इंप्रूव योर comprehension.
आफ्टर ग्रामर द सेकेंड थिंग इज पंक्चुएशन. दिस पंक्चुएशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. यू कैन नॉट अंडरस्टैंड और यू कैन नॉट गेट द एग्जैक्ट मीनिंग ऑफ अ सेड पैसेज और इवन अ स्पोकन सेंटेंस इफ द टेक्स्ट और द स्पोकन पार्ट इज नॉट पंक्चुएटेड. पंक्चुएटेड मीन्स having pauses here and there. What is the use of punctuation? Have you ever heard this word, punctuation? The punctuation is basically to give pause in different forms. It has a very effective presence in all sort of text. It gives us breath. If I am speaking, so I am giving pause to myself on some punctuation mark. It gives me oxygen and then I can continue my speech. So either I am speaking or I am writing. I need punctuation mark. And if I am taking a pause, so at the same time, you are also unknowingly taking a pause to arrange that thought process in your mind. समझने के लिए जरूरी है. मैं जब रुक रहा हूं तो मैं तो सांस लेने के लिए रुक रहा हूं, साथ में अपने थॉट प्रोसेस को रिवाइव करने के लिए भी रुक रहा हूं. उस टाइम पे आप जो सुन रहे हैं, आप भी पॉज के जो मैंने कहा उसको रोक करके जो मैंने कहा उसको अपने दिमाग में अरेंज कर रहे होते हैं. तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पंक्चुएशन मार्क्स. अदर देन दिस, दीज पंक्चुएशन मार्क्स ऑल्सो हेल्प अस इन अंडरस्टैंडिंग the emotion of the sentence. Now, you would have seen this sort of thing in the text. You would have seen this sort of things in a text. What is this? This tells you that what is the emotion of a person who is using that sentence. A sentence ends with an exclamation mark, means expressing emotion. If a sentence ends with a question mark, means the person asks a question. Otherwise, we cannot know how we can, means what is a question and what is an answer. So if I do not understand the difference between this full stop and the question mark, I cannot understand whether the sentence is an answer or the sentence is a question. So the important is to understand these punctuation marks. We read the text from one word to last, but we forget the punctuation marks. We never read the punctuation marks. The cause of that, because our whole attention is on the words. We only focus on the word, the correct pronunciation, and we are always engaged in understanding the meaning. We try to translate that word in our language, and we get involved in all that. In that process, we forget the punctuation marks. So this is very important to understand punctuation marks. This is a big topic. I cannot complete this here. You can see these things in your textbooks, or sometime in future, we will have a session on punctuation marks. Today, I'll give you a brief introduction of some basic punctuation marks at your level. There are so many punctuation marks. If a sentence is marked with this, we call it full stop. And in British English, it is called period. Britishers don't say a full stop. They say पीरियड. अब वो पीरियड क्यों कहते हैं, फुल स्टॉप क्यों नहीं कहते हैं सेंटेंस के एंड में जब डॉट लग गया? दैट इज अ पीरियड, अ टाइम स्पेन स्पेंट टू स्पीक अ सेंटेंस. एक टाइम हमने लिया, यहां से यहां तक फिनिश हो गया, इस पीरियड है. दिस इज अ पीरियड, मींस एंड ऑफ द सेंटेंस, एंड ऑफ द पीरियड. अदर देन दिस वी हैव कॉमा. व्हाट इज दिस कॉमा? दिस कॉमा सेपरेट्स ऑब्जेक्ट्स. दिस कॉमा सेपरेट्स sentence. This comma separates different phrases, clauses.
ये टर्म्स थोड़ा भारी लग रहे होंगे, क्लॉज फ्रेज क्या है ये आप आगे पढ़ेंगे जब 11th 12th में आ जाएंगे, लेकिन जानना जरूरी है। हम सिर्फ राम श्याम राधा गीता रहीम मोहन को ही कॉमा का यूज नहीं मानते, कॉमा इज समथिंग बिगर, देयर इज अ कोलन। अब ये बहुत यूजफुल है, अभी आपके काम आएगा कोलन। व्हेन देयर इज अ हेडिंग ऑन अ कॉम्प्रिहेंशन टेक्स्ट यू विल गिव, सपोज यू आर गोइंग टू गिव अ हेडिंग टू योर पैसेज, सो यू गिव अ टाइटल एंड दैट टाइटल समटाइम मार्क्ड विद दिस कोलन टू डॉट्स। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कोलन? द कोलन इज एक्चुअली टू कैच द अटेंशन दैट समथिंग अलर्ट, इफ आई एम राइटिंग अ टाइटल हियर कॉम्प्रिहेंशन अ वे टू अंडरस्टैंड, सो आई विल पुट अ कोलन, मीन्स आई वॉन्ट टू वॉन्ट अलर्ट यू दैट आई एम फर्दर गिविंग सम डिटेल्स ऑफ दिस टॉपिक दिस टाइटल। सो ये समझना जरूरी है कि ये पंक्चुएशन मार्क्स ये हमें हेल्प करते हैं। कैसे करते हैं? फुल स्टॉप लगा दिया, मतलब क्या है कि मेरी एक बात खत्म होगी, अब मैं नई बात बोल रहा हूं। कॉमा लगा दिया मींस आधा खत्म हुआ, अभी कंप्लीट नहीं हुआ। एंड इफ यू ट्राई टू जंप ऑन द मीनिंग ओनली बाय सीइंग द कॉमा, अगर आप अचानक से मीनिंग लगा लेते हैं कि कॉमा लग गया अब मुझे जरूरत नहीं है, तो इट मीन्स योर एस्टिमेट वुड बी रॉन्ग। रीड द सेंटेंस अप टू द फुल स्टॉप, रीड द सेंटेंस अप टू द क्वेश्चन मार्क और एक्सक्लेमेशन पॉइंट। सो देयर इज वन मोर दैट इज कॉल्ड सेमी कलन, अ डॉट एंड अ कॉमा, इट इज कॉल्ड सेमी कलन। दिस सेमी कलन मीन्स द राइटर इज चेंजिंग द आइडिया, मीन्स द टू आइडिया और समटाइम नॉट द सेम आइडिया इज बींग सेड इन अ सेंटेंस, इट्स मोस्ट ऑफ द टाइम इट इज यूज बिटवीन द क्लॉजेस, इट डिवाइड्स द क्लॉज, मीन्स टू आइडिया नॉट वेरी सिमिलर, आई कैन नॉट से द न्यू आइडिया बट टू आइडियाज नॉट वेरी सिमिलर पुट टूगेदर विद द हेल्प ऑफ अ कोलन। सो दीज आर द पंक्चुएशन मार्क्स, देर आर सो मेनी ब्रैकेट वी कॉल पैरेंथेसिस, देर आर हाइफन्स, शॉर्ट हाइफन्स, सो देर आर सो मेनी पंक्चुएशन मार्क्स, सो वी विल हैव सम अदर सेशन ऑन द पंक्चुएशन मार्क्स। थर्ड थिंग इज vocabulary. What is vocabulary? Vocabulary is a store of words what we use in our comprehension. हमारा एक बड़ा misconception है, हम चार वर्ड लिखते हैं इंग्लिश में, उनको हिंदी में देखते हैं डिक्शनरी में और उनकी लिस्ट बनाते चलते हैं, रोज इनको रटते हैं। दिस इज futile, useless. You can never use those words in your language because you have learned those words in Hindi. You have not learned those words in English. Learning English is in English is only a way to learn English. याद रखना, मैं ये बात repeatedly हर session में कहूँगा, language सिखाई नहीं जा सकती, language सीखी जाती है. You feel the language at your heart. You love the language. You feel the language in your head. You feel the language on your tongue. Only then you will learn the language. अगर आपको लगता है कि मैं स्कूल में क्लास में पढ़ लिया, सर ने बता दिया, मैं सीख गया और अब मैं सीख जाऊंगा लैंग्वेज, नो, दिस इज नॉट अ मैथमेटिक्स। द लैंग्वेज इज अ प्रैक्टिस बाय योर टंग, अ प्रैक्टिस बाय योर ईयर, अ प्रैक्टिस बाय योर हैंड। If you are practicing with your all sense organs, only then you learn the language. और ये excuse होता है कि मुझे तो English इसलिए नहीं आती कि मैं मुझे बताने वाला नहीं है। Language बताई नहीं जाती है। You have an inclination, and this vocabulary plays a vital role. और जो एक wrong method है, उसे आप छोड़िए। Never go Hindi equivalent of an English word. Otherwise, what happens? मैं थोड़ा detail में बताऊँगा। होता क्या है? Our mind has a very peculiar type of working. We don't understand it. It never gets the information in the form of text. दिमाग में लिखा नहीं जा सकता कुछ भी नहीं. It takes the pictures. It make a guess what you read and make a picture and store that picture in its memory and recall in the form of picture and then our tongue gives the words to that picture. This is the simple proceedings of language. Had discovered by the psychologist. होता क्या है? हमने कोई स्टोरी पढ़ी, एक
झील के बारे में पढ़ा और ये ब्यूटीफुल है, ब्लू स्काई है, हाई माउंटेन्स हैं, सिल्वरी पीक्स, व्हाइट पीक्स हैं, तो दिमाग ने वो वर्ड यूज नहीं किया, उसने एक पिक्चर बना ली। और जब मुझे उस लेक को रिकॉल करने के, रिकलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, याद करने के लिए कहा जाएगा, देन द पिक्चर विल कम इनटू द माइंड। अब आपने क्या किया वोकैबुलरी में, आपने लेक का मतलब झील लिख दिया। अब झील का मतलब आपके दिमाग ने बना रखा है पानी का एक बड़ा सा साफ सुथरा सा तालाब, वॉटर बॉडी। अब आपका हुआ क्या, दिस इज लेक, दिस इज झील एंड दिस इज द पिक्चर। ये हिंदी मीडियम में करके हम लोग इंग्लिश नहीं सीख सकते। अब होता क्या है कि जैसी मुझे कहीं लेक दिखती है लिखा हुआ, सो फर्स्ट आई फाइंड आउट दिस झील, दिस झील कम्स टू आवर माइंड, और जब झील दिमाग में आती है तो फिर हमारे दिमाग में पिक्चर बनता है लेक का। इफ आई डिलीट दिस एंड आई मेक अ बॉन्ड बिटवीन दिस टू लेक वाटर बॉडी, तो आई हैव टेकन द शॉर्टेस्ट रूट टू अंडरस्टैंड द वर्ल्ड। अब ये हमें दिक्कत कहाँ होती है, दिक्कत क्या होती है कि जो कॉम्प्रिहेंशन में लॉन्ग सेंटेंस होते हैं, वी स्टार्ट ट्रांसलेटिंग द सेंटेंस वन बाय वन, एक एक करके हम उनको ट्रांसलेट करने लगते हैं, और वो ट्रांसलेशन और हिंदी इंग्लिश के झमेले में आइडिया डाइज, जबकि कोशिश क्या थी, टू अंडरस्टैंड द आइडिया, बट वी किल द आइडिया फॉर द सेक ऑफ दिस ट्रांसलेशन। मुझे कहा गया था कि हिंदी में भी बोले, मैं पर्पजली इंग्लिश में बोल रहा हूं, ये नहीं होगा कि मैं नहीं समझता, ये हमारे हिंदी मीडियम स्कूल की सबसे बड़ा एक्सक्यूज है कि बच्चे नहीं समझते, मैं नहीं समझता। यू लिसन, यू लिसन, यू लिसन, द डे विल कम व्हेन यू विल अंडरस्टैंड, एंड देन द डे विल कम विद इन 15 डेज, यू लिसन अ लैंग्वेज फॉर 15 डेज, आई गारंटी यू, यू विल स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग दैट लैंग्वेज। सो दिस लेक एंड वॉटर बॉडी मेक अ पिक्चर, साइन एंड सिग्निफाइड, ये मैं नहीं कह रहा हूं, दिस इज प्रूवन बाय साइकोलॉजिस्ट, अ बॉन्ड बिटवीन साइन एंड सिग्निफाइड, आपके मतलब की बात नहीं है, साइन और सिग्निफाइड के बीच में जब तक बॉन्ड नहीं बनेगा, यू कैन नॉट लर्न द लैंग्वेज। सो योर वोकैबुलरी, आई डू नॉट से यू हैव अ वेरी एडवांस लेवल ऑफ वोकैबुलरी टू अंडरस्टैंड कॉम्प्रिहेंशन, आपका नॉर्मल वोकैबुलरी में भी आप सब कुछ समझ सकते हैं। द थिंग इज द पेस ऑफ योर रीडिंग शुड बी इक्वल टू द पेस ऑफ पिक्चर प्रोसीडिंग इन योर माइंड। जिस पेस से आप पढ़ रहे हैं उसी पेस से बैक ऑफ द माइंड में पिक्चर भी आपके आंखों के सामने आते हैं। इफ इट इज हैपनिंग यू अंडरस्टैंड, इफ इट इज नॉट हैपनिंग यू हैव नॉट अंडरस्टूड, यू हैव रेड, तुमने पढ़ा तो लेकिन समझे नहीं। वोकैबुलरी को लेके एक और बात बताऊं, दिस इज नॉट इन प्रैक्टिस बट यू शुड डू दिस, यू कैन डू दिस, व्हेन यू रीड अ टॉपिक, व्हेन यू रीड अ पैसेज, यू नीड नॉट टू सर्च ईच एंड एवरी वर्ड मीनिंग, यू कैन मेक अ गेस। We all do this. If you ask me an English word and tell what is the exact meaning of this word, perhaps I cannot tell. We make a guess. We make the guess that is close and relevant to the idea being expressed in the passage. उस passage में जो idea बताया जा रहा है, वो जो sentence है ना, उसमें ideas हैं, और वो ideas क्या कर रहे हैं? Comprehension हमें करना, समझना है। तो उससे रेलेवेंट जो मीनिंग आती है उसे कीजिए। अगर आप बीच में वो एक वर्ड नहीं आया, मुझे लेक की मीनिंग नहीं आई, मैं डिक्शनरी लेने चला गया, तो पिछला पढ़ा हुआ सारा बर्बाद हो जाता है। सो दिस इज वोकैबुलरी। द फोर्थ वन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इज आई स्पान। ये आई स्पान क्या होता है? ये आई स्पान एक्चुअली एक बार में हमारी आंखें कितना देखती हैं, अब ये तो मेजर करना मुश्किल है, इट इज नॉट वेरी पॉसिबल टू कैलकुलेट हाउ मच आई कैन सी एट वन टाइम। आसमान की तरफ देखूंगा तो मैं आसमान मुझे दिखेगा, बट हियर आई स्पैन मीन्स द वर्ड दैट आई रीड एट वन गो,
हम करते क्या हैं, सपोज सेंटेंस है आई एम अ गुड बॉय, आई स्टडी इन क्लास 10th, तो मैं क्या करता हूं, मैं आई एम अ गुड बॉय, बॉय जाने तक मैं आई को भूल चुका हूं, तो मेरा स्पान अभी क्या है, स्पान मींस एक बार जो मैं देख रहा हूं वो क्या है, मैं आई पे देख रहा हूं और एम पे देख रहा हूं तो आई को छोड़ रहा हूं, अ को देख रहा हूं तो इस तरह से मैं पिछला वर्ड छोड़ के अगला पकड़ रहा हूं। दिस इज नॉट गुड, दिस इज नॉट ए गुड प्रैक्टिस एट ऑल, दिस कैन बी डन एट द वेरी प्राइमरी लेवल, बट एट योर लेवल यू रीड अ सेंटेंस नॉट द वर्ड, आई एम अ गुड बॉय, आई एम अ गुड बॉय, अदरवाइज होगा क्या, आई से स्टार्ट करके जब बॉय में जाओगे तो बात आई की नहीं रहेगी, तुम बोलोगे ये बॉय कौन है, बिकॉज यू हैव फॉरगॉटन द प्रीवियस वर्ड्स, सो टेक द होल सेंटेंस इन अ आई स्पैन। अब कई सेंटेंस बड़े होते हैं, कॉम्प्लेक्स एंड कंपाउंड सेंटेंस होते हैं, व्हाट शुड वी डू, हाँ जो आई स्पैन में है बड़े सेंटेंस में, हम पंक्चुएशन मार्क भी आई स्पैन का काम करते हैं, वी शुड रीड द सेंटेंस अप टू द पॉइंट वेयर देयर इज अ पंक्चुएशन मार्क। तो अगर हम उस एज अ होल नहीं पढ़ेंगे, आप आदमी को पहले आंख फिर नाक फिर उसकी लिप्स फिर उसकी चीक थोड़े देखते हैं, when you will look at my face only then you will recognize who I am, similarly when you look at a sentence as a whole only then what is the idea being expressed in that sentence, so eye span, the bigger your eye span will be and the more fluent you will be, jitna bada aapka eye span hoga jitna ek bar mein aap padhne ki capacity rakhenge utna zyada aap समझेंगे, उतना ज्यादा आप स्पीड अप होंगे। अब समझने को तो एक पैराग्राफ दिन भर लगा के शायद समझ जाए, बट दैट इज नॉट कॉम्प्रिहेंसिव, इट शुड बी टाइम बाउंडेड, टाइम बाउंडेड है, विद इन 3 आवर ऑफ योर एग्जामिनेशन यू आर गिवन ओनली 20 to 25 मिनट फॉर द कॉम्प्रिहेंसिव, अब वो 20 मिनट में आपकी स्पीड टेस्ट होती है, योर रीडिंग स्पीड इज टेस्टेड, योर कॉम्प्रीहेंशन मीन्स द अंडरस्टैंडिंग इज एस्टिमेटेड इवेल्युएटेड, सो उस 20 to 25 मिनट में अगर आप कर लेते हैं यू विल डू इट एंड डू दिस प्रैक्टिस, आई होप यू विल श्योरली मीट द, आप ये समझिए सिंपल से हल लगाते हैं आजकल, तो ये जो अनसीन पैसेज को करना है वो हल लगाने जैसा है, कैसे है हल लगाने जैसा, इट्स वेरी सिंपल, बिलीव मी These are the tools. हमें हल लगाने के लिए क्या क्या चाहिए, हल लगाने के लिए उसके हल चाहिए और तमाम उसके उसके नट्स एंड योक एंड जो भी इंस्ट्रूमेंट चाहिए, वो इंस्ट्रूमेंट ये है, हम प्रिपेयर्ड है, अनसीन पैसेज हमारा खेत है और जो फोकस्ड हैं, जो हमारा आई स्पान जो मैं कह रहा था वो कौन है, वो आई स्पान हमारी एक लाइन है जो पहली बार हम खींचते हैं, बीच में रुक गए तो इनकम्प्लीट हो जाएगी, और जैसे हम 2 या 3 बार हल लगाने के बाद खेत को तैयार करते हैं, वैसी अनसीन पैसेज भी 2 या 3 बार पढ़ने के बाद ही हम कंप्लीट उसे समझ लेते हैं, तो आप जैसे वहां जितनी हार्डवर्क वहां है उतनी यहां भी है, आप सिंपली ये नहीं कह सकते हैं कि जमीन बहुत सख्त है मैं नहीं करूंगा, इफ यू आर अ फार्मर यू विल हैव टू डू दैट, सो इफ यू आर अ स्टूडेंट यू विल हैव टू टेक दैट चैलेंज दैट वट सो एवर हाउ सो एवर द पैसेज, जो पैसेज जो भी है जैसा भी है मुझे उसे सॉल्व करना है, मुझे उसे समझना है, सो आई स्पैन प्लेस द रोल, इट ऑल्सो, अच्छा रीडिंग का एक और बहुत बड़ा बेनिफिट है, दैट इज इट ऑल्सो इम्प्रूव आर अटेंशन लेवल, लोग योगा करते हैं मेडिटेशन करते हैं एंड दिस इज अ very firm belief in the western world that the reading can improve your level of concentration, ab baithiye aap 5 minute 10 minute zyada man laga ke nahi pad sakte hain, kitni bhi interesting story ho you will start looking around after 2 or 3 minutes then you will come back to your reading, so jo ek attention deficiency means beech beech mein dhyan bhatakne ki ek problem hoti hai hamari usko khatam karna hai, so read literature, you have beautiful stories in your textbooks, you start reading on your own,
ये पढ़ाने की चीजें नहीं है, दीज आर द थिंग्स ऑफ योर हॉबीज एंड वंस यू विल मेक द रीडिंग योर हॉबी आई एम श्योर यू विल यू नीड नॉट टू गो फॉर ऑल दीज थिंग्स. तो एवरीवन हैज हिज ओन पेस, एवरीवन हैज हिज और हर ओन कैपेसिटी, अकॉर्डिंग टू योर पेस, अकॉर्डिंग टू योर कैपेसिटी, अकॉर्डिंग टू योर लेवल यू स्टार्ट टूडे एंड यू विल surely learn faster. If you will compare yourself with other, then you will lag behind. दूसरे के साथ compare नहीं करना है और आपको अपना pace पढ़ा के पढ़ना है. यहीं पे आज इसको खत्म करते हैं, अगली बार फिर कभी comprehension पे बात करेंगे और next time class 10th में जब हम आएंगे तो summary, we will study summary 12th के लिए. So अगले topic पे हम comprehension को ही जारी रखेंगे. So thank you so much.